हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज हमारे नए लेक्चर में। और आज हम पढ़ने वाले हैं ड्रग्स यूज इन कफ एंड एक्सपेक्टोरेशन। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि कफ क्या होता है। तो कफ क्या है? कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स एक्शन है हमारे रिस्पायरेटरी सिस्टम का। इसको रिमूव करने के लिए इरिटेंट और एक्यूमुलेटेड सिक्रीशन को रिमूव करने के लिए हमारे रिस्पायरेटरी सिस्टम से ये क्या है? एक एक्शन है, प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स टू रिमूव irritants and accumulated secretion from respiratory passage। तो कफ क्या है? एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स एक्शन है किसके प्रति? इरिटेंट और एक्यूमुलेटेड सिक्रेशन। जो भी हमारे रिस्पायरेटरी सिस्टम में कोई भी इरिटेंट या भी कोई हम कह सकते हैं हिंदी में कण या फिर कोई भी चीज अगर जम गई है तो उसके प्रति क्या है? एक्शन है रिस्पायरेटरी पैसेज में हमारे। तो क्या इसे हम क्या कहेंगे? कफ। और एक और वहां पे और दिया गया है, इसे समझते हैं। ये है एक्सपेक्टोरेशन। तो एक्सपेक्टोरेशन क्या है? एक प्रोसेस है। क्या है? एक प्रोसेस है जिसके थ्रू हम हमारे रिस्पायरेटरी सिस्टम से जो भी क्या कहते हैं हम स्पूटम या हम कह सकते हैं कफ जमा है उसे हमारी बॉडी से रिमूव करने के लिए क्या है? प्रोसेस है, प्रोसेस ऑफ रिमूवल स्पूटम और म्यूकस फ्रॉम रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो एक्सपेक्टोरेशन क्या है? प्रोसेस ऑफ रिमूवल ऑफ स्पूटम और म्यूकस फ्रॉम रेस्पिरेटरी सिस्टम। रेस्पिरेटरी सिस्टम से स्पूटम या फिर म्यूकस को रिमूव करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं हम? एक्सपेक्टोरेशन। स्पूटम क्या है? जिसे हम हिंदी में कहते हैं बलगम या फिर कहते हैं कफ जम गया है। ये हो गया दोनों वर्ड कि कफ क्या है और एक्सपेक्टोरेशन क्या है। इसके बाद हम देखते हैं कि कफ कितने टाइप के होते हैं। तो कफ कितने टाइप के होते हैं? कफ दो टाइप के होते हैं, एक वेट कफ होता है, एक ड्राई कफ होता है। वेट कफ को हम क्या कहते हैं? गीली खांसी। और ड्राई कफ को क्या कहते हैं हम? सूखी खांसी। तो दोनों में डिफरेंस क्या है? वेट कफ में स्पूटम या फिर म्यूकस सिक्रेट होता है और इसमें स्पूटम या म्यूकस नहीं सिक्रेट होता है। इसके अलावा इसके लिए हम एंटीबायोटिक्स या फिर एक्सपेक्टोरेंट इसको इसके ट्रीटमेंट के लिए हम एंटीबायोटिक या एक्सपेक्टोरेंट यूज करते हैं। ड्राई कफ के लिए सफरेंट्स हम यूज करते हैं। तो ये दोनों में डिफरेंस है, वेट कफ कफ और ड्राई कफ में। इसके बाद देखते हैं हम ड्रग्स। कि कौन कौन से ड्रग्स कफ में यूज किए जाते हैं। तो इसको जो चार टाइप में डिवाइड किया गया है। एंटी टसिव, एडजेंट एंटीटसिव, फेरेंजियल डिम्यूसिलेंट और एक्सपेक्टोरेंट्स। तो जो ड्रग्स कफ में यूज किए जाते हैं उनको चार चार टाइप में क्लासिफाई किया गया है। चार तरीके के ड्रग्स होते हैं जिसको हम कफ में यूज करते हैं, कफ और एक्सपेक्टोरेशन में। अब देखते हैं हम इसके एग्जाम्पल के बारे में। तो एंटीटसिव का क्या एग्जाम्पल है? कोडीन। एंटीटसिव का क्या एग्जाम्पल है? कोडीन। और
और इसका क्या एग्जांपल है, साल ब्यूटेमॉल। इसका क्या एग्जांपल है, जैसे कि सिरप। इसका क्या एग्जांपल है, एम्ब्रोक्सेल। तो ये हो गए क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स यूज इन कफ एंड एक्सपेक्टोरेशन। तो कौन कौन से ड्रग्स यूज किए जाते हैं? सबसे पहला है एंटीटसिव, इसका एग्जांपल है कोडीन। दूसरा है एडजेंट एंटीटसिव, इसका एग्जांपल है साल्ब्यूटेमॉल। तीसरा है फेरेंजियल डिम्यूसिलेंट, इसका एग्जांपल है जैसे सिरप। और एक्सपेक्टोरेंट्स, इसका एग्जांपल है एम्ब्रोक्सेल। तो ये हो गए ड्रग्स यूज इन कफ एंड एक्सपेक्टोरेशन। ये बहुत हमारा छोटा सा टॉपिक है, छोटा सा लेक्चर है। लेक्चर यहीं पर समाप्त होता हुआ, मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में।